तो गाइज वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज हम आपके पास वापस ले आए हैं एक नया अफोर्डेबल टेक वीडियो। आज का जो वीडियो है ये है गेमिंग कीबोर्ड के बारे में। हम सबको पता है, सबको मैकेनिकल कीबोर्ड जो है वो अफोर्डेबल नहीं होते हैं। थोड़ा सा मैकेनिकल कीबोर्ड जो है वो अपने कीज के कारण थोड़े से महंगे हायर एंड में चले जाते हैं। तो अगर मैकेनिकल कीबोर्ड आप नहीं यूज करना चाहते हैं तो आपके पास मेम्ब्रेन कीबोर्ड भी बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। और आज जो हम लेके आए हैं एक जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड है। आज हम उसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस कीबोर्ड की मैं बात कर रहा हूं, तो आइए इस कीबोर्ड पे देखते हैं। ये है जेब्रोनिक्स का ट्रांसफॉर्मर K2 और प्रीमियम गेमिंग कीबोर्ड पता नहीं कैसा फील देगा। आइए देखते हैं। इसके हमारे पास इसमें है इंटीग्रेटेड मल्टीमीडिया कीबोर्ड्स, मतलब मल्टीमीडिया फंक्शंस आपके FN की से काम करेंगे। गोल्ड प्लेटेड USB है, रिट्रैक्टेबल स्टैंड, मतलब पीछे वो छोटा सा कुंडी नहीं होता वो, मल्टी कलर LEDs इन्होंने बस मल्टी कलर है। बस ये इसमें एक चीज ये है कि LEDs जो है मतलब जो RGB है वो कीज के अंदर नहीं है, RGB साइड से है मेम्ब्रेन के। तो अगर आप समझें कि भैया जो जैसे मैकेनिकल कीबोर्ड्स लिट होते हैं पूरा, वो वैसे लिट नहीं होगा। ये सिर्फ उसके साइड में ही RGB है। 104 की कैप्स हैं और क्या क्या है हमारे पास इसमें। बस यही है। इंपोर्टेड एंड मार्केटेड बाय जेब्रोनिक्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। चलिए इसको हम अनबॉक्स करते हैं। तो इसमें ब्रेडेड केबल है। तो ब्रेडेड केबल का तो आपको पता है, मैं बहुत बड़ा फैन ब्रेडेड केबल का, क्योंकि मेरा बड़ा इधर उधर करते रहता हूँ मैं अपना कीबोर्ड। तो जो टेबल से इधर उधर दब जाए तो भी ब्रेडेड केबल्स को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुँचता। तो ये है कीबोर्ड और इसको हम अपने लैपटॉप में लगा लें। जी हाँ, तो ये हो गया लेटअप। तो जैसा कि मैं बात कर रहा था, तो इसकी जो RGB इफेक्ट है ना इसका, वो साइड में है। आप देखिए कोई भी की जो है वो लिट नहीं है, क्योंकि ये मेम्ब्रेन के अंदर है। ये लोग मतलब अब आप देखिए, अगर हम कीज के अंदर LED लगाने जाएंगे तो काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता है। फिर आप बाहर भी जाके बजट कीबोर्ड दूसरे ब्रांड का भी देखेंगे तो आपको ऐसा ही मिलेगा कि मतलब कीज के अंदर कोई भी लाइटिंग नहीं है। आपके पास यहाँ पे एक बटन है, इससे आपका ये टर्न ऑफ हो जाता है। अगर आप RGB नहीं यूज़ करना चाहते हैं फिर इसको दबाएं, आप टर्न ऑन हो जाता है। यहाँ पे पेज अप और पेज डाउन जो कीज़ हैं उससे इसका ल्यूमिनोसिटी जो है वो कम और ज़्यादा होता है। देखिए FN दबाया, माइनस दबाया, देखिए एकदम बंद हो, मतलब डिम हो गया। ये एकदम आपको दिख भी नहीं रहा होगा लाइटिंग इफेक्ट अभी। और इन्होंने बोला था कि इसमें ब्रीदिंग इफेक्ट भी है, बट अगर मैं दबा रहा हूँ तो मेरे कीबोर्ड में कुछ नहीं हो रहा है। शायद मेरे पास फॉल्टी प्रोडक्ट आ गया हो। तो यहाँ पे पता नहीं फॉल्टी प्रोडक्ट, और इसमें कोई मैनुअल नहीं था, यूज़र मैनुअल नहीं था। सबसे बड़ी वो बात है, ताकि हम इसको चेक कर पाएँ कि आखिर रीज़न क्या है कि ये हमारे लिए काम नहीं कर, मतलब मेरे लिए काम नहीं कर रहा है। हो सकता है कि ये फॉल्टी प्रोडक्ट। स्टाइल और ओवरऑल हम बात करें तो ठीक है। आपके पास पाम रेस्ट भी है और आप आराम से अपने पाम को ऐसे एकदम आराम से आप ऐसे रख सकते हैं और ऐसे आपके पाम को रेस्ट मिल जाएगा। और फिर आपके पीछे जो है ये दोनों ये जो एलिवेशन जो देते हैं कीबोर्ड्स को, वो आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और प्रीमियम फील तो नहीं आता है काफ़ी ज़्यादा। अगर मैं प्रीमियम फील के बारे में देखते हैं तो आप जैसे डब्बे पे लिखा हुआ था भैया प्रीमियम है, मतलब प्रीमियम नाम का तो हर जगह आजकल लोग प्रीमियम। मार्केट में आप जाइएगा तो वो जो वापस से यूज शैम्पू वाले डब्बे में यूज शैम्पू भर के जो बेचते हैं रोड पे, आप कभी भी एनकाउंटर किए होंगे अगर आप बड़े सिटीज में रहते हैं। तो उसके डब्बे पे भी प्रीमियम लिखा होता है, बट वो है प्रीमियम नहीं है। समझ रहे हैं? तो बस यही है इसका, इसमें कुछ खास है नहीं। तो ये है आपका गेमिंग कीबोर्ड जेब्रोनिक्स K2, और ये आप Amazon पे आपको मिल जाएगा। और अगर आप चाहते हैं तो लिंक इधर डिस्क्रिप्शन में है, इधर डिस्क्रिप्शन बिलो। तो इधर आप लिंक से जाएं, चेकआउट करें इसको, और आपको पसंद आए तो ज़रूर परचेज करें। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का यहाँ तक बने रहने के लिए। अगर आप इस वीडियो को लाइक करते हैं तो लाइक करें,
नहीं लाइक करते तो थम्स डाउन करें, लाइक करते तो थम्स अप करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि इस वीडियो में क्या और इम्प्रूव हो सकता था, क्योंकि अभी हम नए यूट्यूबर्स हैं तो हमें सीखने को बहुत कुछ चाहिए। नए हैं तो हमें आप बताइए, आपके गाइडेंस से आप और क्या देखना चाहते थे। गेम प्ले वीडियो अगर आप चाहते थे तो वो भी बताएं, अगली बार से अगर हम ऐसी कोई अनबॉक्सिंग करेंगे तो आपको गेम प्ले वीडियो भी दिखाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। और नेक्स्ट जो वीडियो आने वाला है वो है आपका गेमिंग हेडफोन के बारे में, तो बने रहिए हमारे साथ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय।